Good evening and welcome. You're watching the News Hour Agenda. I'm Padmija Joshi. What was the reason behind the death of 8 people in Lakhimpur is being revealed one by one. With each passing day, more videos and evidence are emerging. On the one hand is an FIR that talks about death by firing. This FIR, filed by one of the anti-farm law protesters, is a 6-page document that says that the son of MOS Home, Ajay Mishra Teni, drove in at high speed and opened fire at the protesters and then ran them over. In fact, this FIR describes in detail how he came along with 10 to 15 other unknown people who were also armed. And the accident that you see on your screen happened after the shots had already been fired. Based on this, a number of allegations have been made, even likening the horrible episode at Lakhimpur to Jallianwala Bagh. But ahead on the show, we will present to you testimonies and medical reports about the shooting theory, which will help you make up your mind about what the truth could be. But first, take a look at how parallels have been drawn between Lakhimpur and Jallianwala Bagh. From the Congress to RJD to the BSP, everyone has reiterated that innocents were fired upon and killed. Even the visiting TMC delegation called it death by shooting when we spoke to its MP, Sushmita Dev. But so far, they only quote the version of the deceased family to support this claim. ये जालियांवाला बाग में जिस तरह से सीसी फायदा की गई थी उस तरह की सीसी आज उत्तर प्रदेश में हम लोग देख रहे हैं और इसकी जबरदस्त कीमत आज नहीं कल उन सरकार को देनी पड़ेगी। ರೈತರ ಪ್ರತಿಭಟನೆ ಮಾಡತಕ್ಕಂಥ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ರೈತರ ಮೇಲೆ ಕಾರ್ ನುಗ್ಗಿ ನಾಲ್ಕು ಜನ ರೈತರನ್ನ ಕೊಂದಾಕಿದ್ದಾರೆ ಒಟ್ಟು 8 ಜನ ಸೇರಿದ್ದಾರೆ ಅದರಲ್ಲಿ 3 ಜನ ಬಿಜೆಪಿ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು ಅಂದರೆ ಒಬ್ಬ ರೈತರು 8 ಜನರು ಸತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಇದು ಜಲಿಯನ್ವಾಲಾ ಬಾಗ್ ಹತ್ಯಾಕಾಂಡ ಇತ್ತಲ್ಲ ಅದನ್ನು ನೆನಪಿಸ್ತಕ್ಕಂಥ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಇದೆ ಇದು जी भीड़ ज़्यादा होने की वजह से उन्होंने गाड़ी रोक के मतलब गाड़ी छोड़ के भागने लगे गोली चलाने की भी बात की जा रही है जी जी मोनू मिश्रा के हाथ में पिस्टल था उन्होंने फायर किया और फायर करने की वजह से एक हमारे मित्र की जान चली गई माथे पे गोली लगी जी But on times now, we are going to put out 3 pieces of evidence that put a question mark on this shootout theory. One, the medical superintendent, who was a part of the team that carried out post-mortem on all the 8 deceased, clearly says that none of the 8 had any bullet injury. In fact, the injuries on the 4 protesters are of an accidental nature, and those on the BJP workers and the journalist show signs of beating. This is then doubly confirmed by the ACMO who we spoke to. And finally is the post-mortem report itself of one of the 4 protesters, Gurvinder Singh, which says that he died of lacerations and abrasions all on his face, his forehead, above his eye. He even suffered a fracture to his arm. But nowhere does this post-mortem report say that there was a gunshot wound of any kind. First, listen in to both the medical professionals. गोली चलती तो आदमी ये कहता कि गोली लगी गोली लगी जिसके मन में जो सब बन जाते हैं जो इच्छा
बाकायदा तीन सदस्य की पोस्टमार्टम में ड्यूटी लगी थी। एक आदमी गलत हो सकता, दो हो सकते हैं, तीन थोड़े ना हो जाएंगे, और फिर तीनों क्यों गलत होंगे, किसी का क्या पर्सनल मामला है जी। ये पूरी तरीके से मानते हैं कि आपके पैनल ने जो रिपोर्ट दी होगी, चाहे सील कवर में आपने दी है, वो एकदम पुख्ता रिपोर्ट होगी, उसके वो फाइनल फाइंडिंग नहीं, फाइनल फाइंडिंग है। अगर उनको शक है तो दोबारा रिपोस्टमार्टम करा दें डीएम साहब की परमिशन से, इसमें क्या दिक्कत है। अगर उनको कोई शक होता है तो वो करा सकते हैं। You're watching the News Hour at 10, debate number 1 on Times Now, Super Prime Time. अनिला सिंह, स्पोक्सपर्सन ऑफ द बीजेपी इन उत्तर प्रदेश, हर्षवर्धन त्रिपाठी, सीनियर जर्नलिस्ट रीजू दत्ता, स्पोक्सपर्सन ऑफ तृणमूल कांग्रेस, तहसीन पूनावाला, पॉलिटिकल एनालिस्ट मनोज काका, नेशनल स्पोक्समैन समाजवादी पार्टी, आर ऑल लाइव विद अस। मनोज काका जी, आपसे शुरुआत करूंगी। कम से कम जो डॉक्टर्स हैं जो कि पोस्टमार्टम टीम का हिस्सा थे, उनको सुनकर के ये बात आप मानने को तैयार है? अभी हुआ क्या वो जांच के बाद पता चलेगा, पर कम से कम गोली चलने वाली जो थ्योरी थी वो आप मानते हैं कि इस वक्त बहुत ही ढुलमुल लग रही है? पद्मजा, ठीक बात है कि जो डॉक्टर्स के पैनल जो रिपोर्ट किए, लेकिन वहां के लोगों ने, स्थानीय लोगों ने और जो पीड़ित परिवारों ने उसके दोबारा पोस्टमार्टम की बात करी है, और फिर दोबारा पोस्टमार्टम हो उसके बाद ही इस पर कह पाएंगे। लेकिन वो बात हो सकती है, इसे किसी की गोली लगी नहीं लगी ये ठीक बात है कि जांच का विषय है, लेकिन इसको इस देश के इतिहास में जनरल डायर के बाद नहीं भुलाया जाएगा कि स्वतंत्र भारत के इतिहास में बीजेपी के सरकार में और बीजेपी के गृह मंत्री ने, जिस पर देश के लॉ एंड ऑर्डर की पूरी रिस्पांसिबिलिटी थी, उसने देश के किसानों को रौंदवाया और उस पे उसके सुपुत्र ने, उसके कुपुत्र ने गाड़ियां दौड़ाई, इसको कोई नहीं भुला सकता। और मैं समझता हूं कि आपका जो मंच है टाइम्स नाउ, वो इसके लिए धन्यवाद का पात्र है कि आप कम से कम इतने, आपने अपने कार्यक्रम के शुरुआती संदर्भ में भी कहा कि कितना ये भयावह था, कितना भयावह है, इससे इसको नहीं भुलाया जा सकता है। और जो सीन और जिस तरह की भी आ रही है, और जो कि तो मनोज जी आप मान रहे हैं कि गोली चलने का इस वक्त कोई भी सबूत नहीं है, पर फिर भी जनरल डायर है? पद्मजा, ये मैं कैसे मान सकता हूँ जो जिस बात को पूरी देश और दुनिया, जो पीड़ित परिवार स्वयं नहीं मान रहा है, तो हम और समाजवादी पार्टी कैसे मांग कर सकती है? समाजवादी पार्टी कैसे मान जाए? मानने का सवाल नहीं है, सवाल ये है कि इस देश में किसानों के साथ इतना बर्बरतापूर्ण व्यवहार करके, और संविधान के आर्टिकल 14 में एवरीवन इज इक्वल बिफोर द लॉ है, और ये तो मानने की बात नहीं है, बात होती है सबूत की। मनोज जी बात होती है सबूत की, क्योंकि मैं भी मान सकती हूँ कि सूरज रात को उगता है, पर सबूत ये है कि सूरज रात को नहीं उगता। तो हम मान, कौन क्या मानता है ये नहीं मान सकते। मैं मान सकती हूं कि आज मैं क्वीन ऑफ इंग्लैंड हूं, बट मैं हूं नहीं, क्योंकि सबूत है कि मैं नहीं हूं। तो वैसे ही हम मान कुछ भी सकते हैं, पर सबूत ये कहता है कि जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट मेरे हाथ में है वो कहती है लिवर फाउंड लैसरेटेड एंड 1.5 लीटर क्लॉटेड फ्लूइड ब्लड प्रेजेंट इन चेस्ट एंड अब्डोमिनल कैविटी, अब्रेजियल कंट्यूजन, अब्रेजन प्रेजेंट ओवर लेफ्ट हैंड, अब्रेजन ओवर लेफ्ट नी एंड लेग, अब्रेजन ओवर लेफ्ट थाई, फीमर बोन फ्रैक्चर्ड एंड अब्रेजन फाउंड ऑन अबव द नोज एंड अबव द फोरहेड। यहां पे चोटों के निशान की बात की गई है, पर गोली के निशान की कोई बात नहीं है मनोज जी। तो ये है सबूत, अब हम मान कुछ भी सकते हैं। गाड़ियों से रौंद के मार देना अपराध नहीं है? बिल्कुल अपराध है, बिल्कुल अपराध है, इसीलिए एफआईआर हुई है। खड़े लोगों पे कृषि प्रधान देश में क्या यही इसी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है? एक एक करके मुद्दे उल्टा लेते हैं। पहले ये हम साबित कर लेते हैं कि अभी गोली चली कि नहीं चली। रौंदा जो गया है उसकी तो बेशक जांच होगी, इसीलिए एफआईआर हुई है। ये हम आप हम जहां बैठे हैं जिस मंच पे, ये कोई न्यायिक मंच नहीं है पद्मजा, आप भी नहीं कह सकती हैं इस बात। बिल्कुल जो न्यायिक मंच नहीं है, बिल्कुल ये आप इस बात से मैं बिल्कुल सहमत हूँ। तो वही तो सवाल उठता है कि जब हमारा न्यायिक मंच नहीं है, जब हम खुद से कोई फैसला जांच के बिना नहीं कर सकते, तो हमने ये कैसे फैसला कर लिया और ये घोषणा भी कर दी कि आशीष मिश्रा हत्यारा है और उसको जेल में डाल दो?
ये न्याय न्यायिक किस मंच ने फैसला लिया? पद्मजा, इस देश में कानून है कि जिसके ऊपर भी 302 के FIR लाज होते हैं उसे तुरंत पुलिस की डिटेंशन होता है, मजिस्ट्रेट के सामने पेश कराया जाता है, जेल होती है, और वो खुलेआम टीवियों पे इंटरव्यू दे रहा। मैंने आपको हिंदुस्तान है इस देश के सबसे पुनीत किताब आर्टिकल 14 की बात करे की एवरीवन इज इक्वल बिफोर द लॉ, तो आप सामान्य क्या आप 302 के मुकदमे दायर होंगे और अपराधी घूमेंगे और ये बताइए अनिला सिंह, 302 का मुकदमा हुआ है आशीष मिश्रा के ऊपर और वो घूम रहे हैं, इंटरव्यू दे रहे हैं, साथ ही ये FIR से भी पढ़कर के आपको सुनाना चाहती हूँ, क्योंकि एक तरफ है मेडिकल रिपोर्ट, दूसरी तरफ है FIR जो कि बहुत साफ साफ शब्दों में कह रही है और मैं इसमें से पढ़ के सुनाना चाहती हूँ। वो कह रहे हैं कि शांतिपूर्वक प्रदर्शन चल रहा था, घटना करीब 3 बजे की है, जबकि आशीष मिश्रा उर्फ मोनू 3-4 पहिया वाहनों के ऊपर सवार होकर 15-20 अज्ञात असलहों से लैंस व्यक्तियों के साथ बनवीरपुर से सभा स्थल की तरफ तीव्र गति से आए। आशीष मिश्रा अपनी थार महिंद्रा गाड़ी की बाई सीट पर बैठकर फायरिंग करते हुए भीड़ को रौनते हुए आगे बढ़े। तो नाम लेकर के FIR में उनसे बोला गया है कि ना सिर्फ वो हथियार बंद थे, उनके साथ 15-20 और भी लोग थे और फायरिंग करते हुए आए, जिसमें से एक गोली एक आदमी को लगी है। अनिला सिंह पर पूछताछ तक नहीं, नाम से जांच होती है, आज अगर गिरफ्तारी करनी होगी तो गिरफ्तारी भी करेगी, परंतु मुझे लगता है कि ये कहा जा रहा है कि क्योंकि वो अजय मिश्रा जो कि होम है केंद्र में उनके पुत्र है, इसलिए उनको तुरंत गिरफ्तार कर लिया जाए बिना किसी इंक्वायरी के, आई दैट इज नॉट फेयर। की 302 का जब FIR हुआ है तो कम से कम पूछताछ तो होनी चाहिए थी, 48 घंटे हो गए, 48 आवर्स हैव पास, अभी तक क्वेश्चनिंग भी नहीं हुई है, लीव अलोन प्रेजेंट इन फ्रंट ऑफ अ मैजिस्ट्रेट। पुलिस हाँ वो चुप हो गए, एक सेकेंड लेट्स ट्राई एंड फिक्स अनिला सिंह्स ऑडियो आल्सो बिकॉज इट इज फ्लक्चुएटिंग अलॉट। हर्षवर्धन त्रिपाठी, एट द वेरी लीस्ट यहाँ पर जो इल्जाम लगे हैं, FIR में बकायदा नाम दर्ज है, तो उनके खिलाफ अभी तक ना पूछताछ की गई है, ना उनका जो वेपन है, भले से ही वो लाइसेंस्ड वेपन है, उसको जब्त किया गया है, इसीलिए सवाल उठ रहे हैं कि किस तरीके की जांच हो रही है। ये निश्चित तौर पर ये सवाल उठेंगे और जब किसी के भी खिलाफ FIR हो जाती है तो उससे पूछताछ भी होगी, उसकी गिरफ्तारी भी होगी। लेकिन पद्मजा, जो अभी आपने भी जो दिखाया, यहाँ पोस्टमार्टम की रिपोर्ट दिखाई है, जितने अभी तक टीवी पर जो अलग अलग चैनलों के जरिए, जो किसान IT सेल के जरिए, जो वहां के सामान्य लोग हैं, जो भी वीडियो वायरल हुआ है, जो भी वीडियो सामने आया है, एक वीडियो में भी आशीष मिश्रा या अजय मिश्रा उस काफिले में नहीं दिखे जिस काफिले के लिए ये कहा जा रहा है, और जिसमें थार जीप, जिसमें सबसे ज्यादा दिखा कि थार जीप ने लोगों को रौन दिया। और मैं ये कह रहा हूं कि ये जो पूरी घटना है, क्या इस घटना को हमें इस तरह से नहीं देखना चाहिए कि देश में जिस तरह की अराजकता फैलाई गई है, लखीमपुर खीरी में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री को सबक सिखाने की तैयारी थी, क्या ये बड़ी साजिश नहीं थी? और मैं कह रहा हूं कि अगर अजय मिश्रा आशीष मिश्रा के खिलाफ कोई एक सबूत हो, कोई एक प्रमाण निकले, तो बिल्कुल आप उनको जो भी उसकी सजा है कानूनन वो कड़ी से कड़ी सजा दी जानी चाहिए। लेकिन आप सोचिए कि वहां किस तरह का तांडव किया गया, आप उप मुख्यमंत्री को हेलीपैड पर बैठ जाएंगे, नहीं करने देंगे? और मैं तो ये कहूंगा कि पूरी तरह से जो लोकल पुलिस है उसका फेल्योर है, पूरी तरह से जो इंटेलिजेंस है उसका फेल्योर है। आप इतना चैनल पे आके ज्ञान बांट रहे हैं तो लोकल पुलिस की जिम्मेदारी, लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी किसकी? ज्ञान ज्ञान मनोज, आप इतना
इतना विज्ञान विधि हो गया है, विधि सम्मत बात कर रहे हैं चैनल, आप जैसे सरकारी लोग, सरकार पोषित लोग, कहीं आप विश्लेषक लग रहे हैं किसी नजरिए से? नहीं नहीं नहीं, मैं आपका कहती ये बात सही नहीं है, किसी के ऊपर व्यक्तिगत टिप्पणी मत कीजिए, भले से ही आपको उनसे मतभेद हो, इस तरीके की व्यक्तिगत टिप्पणी प्लीज मत कीजिए इस चैनल पे, कम से कम इस शो पे नहीं, इस तरीके की डिबेट नहीं करते प्लीज। पद्मजा, मैं कह रहा हूँ कि देश के जब गृह राज्य मंत्री, जिनके ऊपर स्वयं पूरे देश के लॉ एंड ऑर्डर की रिस्पांसिबिलिटी हो, उन्होंने स्वयं किसानों को उकसाया और कहा कि मैं देख लूंगा, मैं मिनिस्टर से पहले अपराधी था, लखनऊ विश्वविद्यालय के एक छात्र नेता के हत्या का उन पर आरोप है। ओके, अभी आप फिर से वो पुराने वीडियो पर चले गए हैं, पर तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला द सिंपल पॉइंट बीइंग मेड इज, अगर हम लोग सब आज के मुद्दे पर, अगर इफ वी कैन कॉन्सेंट्रेट वेर अ वेरी सीरियस चार्ज हैज बीन मेड कि गोली मारी गई प्रदर्शनकारियों को, हर्षवर्धन त्रिपाठी कह रहे हैं कि कहां है वीडियो, कहां है प्रूफ, या प्रूफ के बिना इट इज मोर कन्वीनियंट टू से जलियांवाला बाग हो गया, जलियांवाला बाग हो गया। पद्मजा जी, thank you so much for having me on the show, and at the onset I would like to say that you're absolutely right in the distinction between belief and a distinction between proof. So I believe you're a great journalist, which I do, and the proof of it is when you'll allow me, that you will allow me to speak and put my points forward. So here's the point: nobody can take away from the fact that this MOS home, Shri Ajay Mishra ji, a week ago, about 5 or 6 days before this incident, made a speech where he threatened farmers. That speech is in public domain. And he threatened farmers to have them thrown out, and he will teach them a lesson. That is a proof. Point number two. The farmers were agitating against the Deputy Chief Minister, Shri Keshav Prasad Maurya, landing. They had blocked the helipad. This is a complete local police and local intelligence failure. Again, Aditya Nadji. Third, once the Deputy Chief Minister was not landing, and now it was supposed to come by car, the farmers were walking. Repeatedly over the last 3 days, we were told that, look, nobody ran over the farmers. What happened was there was stone pelting. Now you will recollect, and if you go to my Twitter timeline, it is last night, I was amongst the first people to post the video of the cars running over the farmers. These videos was first, amongst the first people who posted was me. Now, we know that the farmers were run over. Now the question is, was there firing or no? Here are two issues. If there was no firing, or if there was firing, why hasn't the gun, the weapons been confiscated? So, because you know, if you have a licensed gun, the bullets are accounted for. None of that investigation has happened. Now, let's go by what you've said. And I was just Googling the femur bone. This is what you've said in that report that you have. The femur bone, I'm going to stand up to show your viewers, is the thigh bone. It's the thigh bone. It's the longest and the strongest bone in the body. If this bone of our farmers is broken, if this bone, imagine the force. It clearly means that the car has crushed our farmers, gone over them and crushed them. How does it matter if they were shot at or the car was crushed? That's even a more painful death. My question is this: anybody here on this panel, if we had been accused of murdering four of our farmers, subsequently the other deaths happened, which is also wrong, but four of our farmers would be in jail, especially if his father is making hate speeches on video. But that's not happened. Okay. Shouldn't the honorable, so let me say two things over here. First of all, the fact that four protesters have died is not being denied and cannot be denied by anyone, because they are dead. And those who are responsible are and should be investigated. Yes. That's point number one, and it will also be answered by Anira Singh. Point number two is, when you say that... Should that be by jail? Shouldn't they be in jail? No, and of course they should be in jail, as should those people who are lynching. Because, ma'am, who are lynching the jeep driver in broad daylight. All of them belong in jail, and they should be hanged also. That being said, when it comes to Ajay Mishra, and you're saying that he threatened violence, let me actually put a context to that for the viewers, because threats are never described. What Ajay Mishra had actually said, agar main apne par utar aaya to inhe gaon hi nahi zila bhi chhod karke jana padega. That is what he said. And if that is seen as a threat to violence, then for Rakesh Tikait to have said ki hum wahan jaake bakkal ukhad denge, aur aaj kal ke brahman bade dhoort hain, inko sabak sikhana padega, is a far more pointed attack and a call to violence. But I leave that to the judgment of the viewers. आप ये बताइए अनिला सिंह, दैट व्हाई इज इट, जस्ट अ सेकंड, लेट हर आंसर व्हाई इज इट अनिला सिंह द डायरेक्ट चार्ज बीइंग मेड इज, आई वुड लाइक टू व्यूज, आई वांट योर व्यूज ऑफ अनिला जी, कैन आई जस्ट गिव अ कॉन्टेक्स्ट टू इट? ओके, यस, गो ऑन. दिस वन कॉन्टेक्स्ट, द ऑनर, द डिफरेंस बिटवीन, आई डोंट कंडोन व्हाट राकेश टिकैत सेड,
But the difference between a Rakesh Tikait and Ajay Mishra is Ajay Mishra is on a constitutional post, he's a home minister. And the reason he made that threat was his posters were torn and he was shown the black flag by a farmer. So no, now, I am here just, is the home minister I am just talking about the severity of a threat. You don't need to, as it's quite clear from the actions of Mr. Tikait, you don't need to be on a constitutional post to perpetuate violence. Now, he has been at the head of many such episodes, including January 26 violence. But let's move on. Since we are talking about what is a call to violence, let's all remember what happened on the 26th of January. Let's remember what happened in Haryana. But Anila Singh, because I want to limit myself to the issue of goli chali ki nahi chali, simple question is, agar goli chali ya nahi chali, that will be found out only after investigation. But how can a proper investigation happen when the main accused, name in the FIR, hasn't even had his weapon confiscated so far, Anila Singh? Now, whatever the outcome is, it will be doubted. Kyunki aapne to unki bandook hi nahi li. But do you think that the people who are conducting inquiry do not have any time, do not know the work, they do not know what they have to do when the case is so high profile? So the agencies know their work very well. They know when they have to confiscate this weapon, when they have to arrest him. No, ma'am, I'm sorry. You know, this is basic common sensical. These are common sensical questions which will be asked, because justice shouldn't only be done, it should also be seen to be done. If you have somebody accused of opening fire in possession of the firearm for 3 days, ma'am, really sorry, but if I am the victim today and I see that the main accused still has the weapon which he is accused of using, how will I believe you that your probe is going on in a good way? Is saying that this person, he uses weapon for shooting people. So do you think the police or the judicial system is going to listen to the opposition, or they are going to conduct an inquiry? They'll find the fact, and if this proves, then definitely they are going to act accordingly. No, they should listen to the victim. Don't listen to opposition. Don't listen to Riju Datta. Listen to the victim who's filed an FIR and said ki Ashish Mishra ne goli chalai aur aap unki bandook zabt kijiye. Why get influence what opposition is saying? Aur ek baat aur Padma ji, aap raat khatam kari usse pehle main abhi shuru mein aise sun rahi thi यादव जी की पार्टी के जो प्रवक्ता है वो भी जनरल डायर के बारे में बात कर रहे हैं. इंडिपेंडेंट इंडिया में अगर जनरल डायर का कोई उदाहरण हो सकता है, कोई एग्जांपल हो सकता है, तो मुलायम सिंह यादव है. हम भूल नहीं सकते हैं कैसे कारसू लोगों पे उन्होंने पुलिस से गोलियां चलवाई. ओके, मार डाला था मनोज काका जी, क्योंकि आपके बारे में बोला जा रहा है, पार्टी के बारे में आप रिस्पॉन्ड कीजिए, देन आई वांट टू ब्रिंग इन रिजु दत्ता. यस पद्मजा, आप बहुत जिम्मेदारी से इनसे कहना चाहूंगा कि कम से कम नेताजी ने लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी ली, उन्होंने संभाला. आपसे भी समाजवादी पार्टी यही जानना चाह रही है कि क्या आप आईपीसी को, सीआरपीसी को, या हिंदुस्तान का जो संविधान है, हालांकि उसको तो आप लोग मानते नहीं, आप अगर उसको मानती तो इस चैनल पर नहीं, आप जिम्मेदारी ले रहे हैं जिन लोगों के खिलाफ 302 के एफ आई आर आप यहाँ एक लाइन बोलती अनिला, आप यहाँ एक लाइन बोलती कल से आप शर्म से नहीं आ रही. जी की पार्टी ने पहले से सोचा हुआ था कि हमें गुंडागर्दी करनी है. आप नहीं, आप अपराधी बताओ कर रहे हैं. Although it has to be said, कौन डायर है या नहीं, that the voter decides on the day of the election, and perhaps that is the reason why Samajwadi Party has had the kind of electoral fortunes that they have had. But Riju Datta, you've had two members of the post-mortem team say on camera that we stand by our report. There are no gunshot injuries, and yet you had a delegation of the Trinamool Congress go and meet 4 of the 8 people who have died, and again reiterate over there that they have been shot dead. Now the allegation is ki ye janboojh ke mahol bigadne ki koshish hai. It's an effort to try and create tension when things are under control. Yes, thank you Ms. Joshi for coming to me and give me the luxury of time. See, first of all, I want to straight away say off the bat that Uttar Pradesh from being a Ram Rajya has become a Kali Rajya. 8 logon ki jaan gayi hai, 8 people have lost their life, 4
they were crushed by a BJP minister's son, and four farmers have lost their life, four were lynched to death, and the people who were lynched to death, by whom they were not farmers, because farmers are annadas, they are criminals and they should be put behind bars, just like Ajay Mishra's son should be put behind bars. Immediately, I don't know why he's roaming free. Bottom line is, the only opposition party who has gone and left the... One second, please let me out. Just a second, please let him finish his point, then I will give you time to rebut. Please, one by one. Yes, Riju Dutta. I want to say this. You can try and stop us. Every opposition party is being stopped and detained and arrested. Why you not arrested? We have to disguise the stupid and go and meet the family of the bereaved. Absolutely. Okay, just a second. Riju Dutta, 1 second. Sumit Jaiswal, who is one of the two people who were in the Thar vehicle, which is accused of killing the anti-farm law protesters. There were four people in that vehicle. Two were lynched, only two survived. Sumit is one of them. He's joining us live now. Sumit, काफी लोग आपसे सवाल पूछ चुके हैं, पर मैं सबसे पहला सवाल आपसे यही पूछना चाहती हूं कि जब ये हादसा हुआ, आप भाग क्यों गए? आपने रुक करके जिन लोगों से टक्कर हुई थी, उनकी मदद क्यों नहीं की? जो वहां पे माहौल था, वहां पर वो पूरी तरीके से एक सुनियोजित, उनकी जो है पूरा प्लान था उनका, सुनियोजित तरीके से ये घटना को अंजाम दिया गया था। वो जान से मारने का, अगर मैं वहां पर रुक के वहां पर किसी को बचाने का प्रयास करता तो मुझे भी जान से मार देते। अगर मैं उन लोगों से मिलने का वहां प्रयास करता तो मुझको भी वहां से जान से मार देते। वो पूरी तरीके से पूरा प्रीप्लान्ड था वहां पर, वो जान के से मारने के उद्देश्य से ही वो लोग वहां पर थे। पर जब गाड़ी से टक्कर हुई तो किसान या जो प्रदर्शनकारी थे उनकी पीठ आपकी गाड़ी की तरफ थी, तो आप कैसे कह रहे हैं कि वो आपको मारने की कोशिश कर रहे थे जबकि उनकी पीठ आपकी तरफ थी? देखिए, जहां पे आपने जो ये वीडियो देखा है वो वीडियो बिल्कुल आखिरी में है, उसके बाद गाड़ी रुक गई है जाके, और उस वीडियो में भी आपने देखा है कि बाईं ओर जो किसान खड़े हैं वो लगातार उस पर डंडे और पत्थर चला रहे हैं, और जो शुरुआत से जैसे ही मैं इनके बीच में पहुंचा हूं वहां पर तुरंत इन्होंने पथराव, उस गाड़ी के शीशे आप वीडियो में देख रहे होंगे टूटे हुए हैं, और ये शुरुआत जैसे ही हम लोग उसके बीच में पहुंचे, उनके लोगों के बीच में, वो सीधे उस पर गाड़ी पे डंडे से और ईंट पत्थर से पथराव करने लगे, तलवारें भी चलाई गाड़ी के ऊपर, और रोको सालों को, मारो सालों को, ऐसे चिल्ला रहे थे, और उसके बाद में खालिस्तान जिंदाबाद के नारे भी वहां पे सुनाई दिए। वो लोग पूरी तरीके से बस गाड़ी को, वो चल रहे थे गाड़ी के ऊपर कि गाड़ी को कैसे भी रोक लो और गाड़ी के अंदर से खींच के इन लोगों को मार दो, उनकी पूरी तैयारी थी। वो गाड़ी को रोकना चाहते थे, गाड़ी से निकाल के लोगों को मारना चाहते थे, और आखिर में वो गाड़ी जाके जैसे रुकी तो मैं वहां से किसी प्रकार से अपनी जान बचा के भाग निकला। आप मेरे को ये बताइए, ये घटना 3 बजे की है, 3 बजे आप हेलीपैड की तरफ जा रहे थे? देखिए, ये वही लगभग 3:15 से 4 वही 3:30-4 बजे के बीच की घटना है, मुझे क्लियर टाइम तो नहीं याद है, लेकिन ये उसी टाइम की घटना है। फिर क्या हुआ? फिर ये हादसे से कितना देर पहले आप पर हमला शुरू हुआ और कैसे हुआ, पूरा बताइए। आप गाड़ी में बैठे, आपके बगल में ड्राइवर कौन थे? हरिओम मिश्रा? फिर क्या हुआ? देखिए, हरिओम मिश्रा उस गाड़ी में ड्राइवर था, गाड़ी में शुभम मिश्रा मेरा मित्र वो भी था, इसके अतिरिक्त वहां के क्षेत्रीय कार्यकर्ता थे, जिसको मैं व्यक्तिगत रूप से जो है उनका नाम नहीं जानता हूं, लेकिन वो वहां के क्षेत्रीय कार्यकर्ता थे। ऐसे हम लोग बैठ के जब गाड़ी से निकले और जहां पर हेलीपैड के पास इनके बीच में हम जैसे ही पहुंचे तो इनके लोग जो वहां पे खड़े थे उन्होंने वही जो झंडा और डंडा पकड़े थे उसी से सीधे गाड़ी पे वार करना शुरू कर दिया, गाड़ी पे मारना शुरू कर दिया। उसके बाद जब गाड़ी उसके आगे बढ़ती है तो उस पर ईंटे पत्थर चलते हैं, रोको सालों को, मारो सालों को, खालिस्तान जिंदाबाद के नारे सुनाई दे रहे थे। बहुत दहशत और बहुत डर का माहौल था, चूंकि लोग गाड़ी के ऊपर चढ़ रहे थे, गाड़ी को रोकना चाहते थे, रुक साले, इस तरीके से वो बहुत सारी अभद्र गालियां और भाषा का प्रयोग कर रहे थे कि वो गाड़ी किसी भी प्रकार से रुके और लोगों को खींच के मारे। हम लोग सीधे जो है जा रहे थे, उसके बाद ड्राइवर, जब पत्थरबाजी हुई है तो उसमें ड्राइवर घायल हुआ है, ड्राइवर से गाड़ी अनियंत्रित होकर गाड़ी किनारे जाके रुकी है। जब गाड़ी किनारे रुक गई है तो उसी समय मुझे मौका मिल गया और मैं वहां से अपनी जान बचा के भाग निकला हूं किसी प्रकार से। ड्राइवर कैसे घायल हुआ? क्या उसको लाठी पड़ी या शीशा लगा या पत्थर पड़ा, कैसे?
देखिए जब वहां से पत्थरबाजी चल रही थी और डंडे मारे जा रहे थे तो शीशा क्रैक हो गया था, तो या तो उसके शीशा लगा या पत्थर लगा होगा, क्योंकि इतना दहशत का माहौल था उस समय, डर का माहौल था कि कैसे निकलेंगे, कहां से निकले, कैसे निकले, क्या करें, ये समझ में नहीं आ रहा था। वो अचेत हो गया था और वो गाड़ी जाके उससे किनारे जाके रुक गई गाड़ी उससे। वो अचेत हो गया था आप कह रहे हैं, एक बहुत ज्यादा मतलब ये किसान थे या बोलिए हाँ अचेत, उस लगातार पथराव चल रहा था, लगातार वो जान से मारना चाहते थे, वो पूरी बड़ी घटना की साजिश थी इनकी, क्योंकि वो गाड़ी आशीष मिश्रा जी की थी, तो मुझे लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये आशीष मिश्रा जी को जान से मारने की साजिश थी। वो जिस प्रकार से गाड़ी पे हमला कर रहे थे, गाड़ी को वो रोकना चाहते थे और गाड़ी को रोक कर वो निकाल के लोगों को मारना चाहते थे। मैं ईश्वर की कृपा रही कि मुझे कैसे भी अवसर मिल गया कि मैं गाड़ी से निकल के भाग गया। बाद में मैंने जो सोशल मीडिया के थ्रू मुझे दिखाई दिया बाद में, तो उसमें मैं देखा ड्राइवर को मार दिए, मेरे मित्र शुभम मिश्रा को बड़ी बेरहमी से मार दिए, तो ये बहुत बहुत बड़ी एक घटना को अंजाम देने की एक साजिश थी इनकी। आप अकेले सुमित अभी चश्मदीद हैं जो कि उस गाड़ी में थे जो कि बच गए। आपसे कई लोग सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि राजनीति जम करके हो रही है और आप पे सीधा इल्जाम में लगाया जाएगा क्योंकि आप बीजेपी के कार्यकर्ता भी हैं कि आप बीजेपी की भाषा बोल रहे हैं। तृणमूल कांग्रेस के लोग आज आए थे लखीमपुर में, वो आपसे एक सवाल पूछना चाहते हैं। रिजु दत्ता, व्हाट्स योर क्वेश्चन? समथिंग ऑन द शो तहसीन पूनावाला एक सवाल पूछना चाहते हैं, बोलिए तहसीन। राइट नाउ जस्ट आई एम गोना प्रूव दिस टू योर व्यूअर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम हैप्पी हिज लाइफ इज सेफ, आई रियली एम हैप्पी, बट हियर्स व्हाट ही सेज। हिंदी में बोलिए ताकि सुमित आपको समझ सके। अटैक एंड देवर रनिंग। जी सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूं कि सुमित की जो मिश्रा जी उनकी जिंदगी बच गई, ये अच्छी बात है। अब मिश्रा जी आपके शो पे बोलते कि उन पे अटैक हो रहा था इसलिए और वो भाग रहे थे। अब सुनिए ये, अब ये वीडियो आपके दर्शकों को देखने दीजिए। ये वीडियो सबसे पहले मैंने ट्वीट किया था, अब इस वीडियो को देखिए। जस्ट वन सेकेंड नाउ दो जस्ट आप ये बताइए, जब तक वो वीडियो चलाते हैं सुमित को ये बताइए, एक थोड़ा सा अगर आप समझा दें, आप आगे ड्राइवर के बगल में बैठे थे, गाड़ी कौन चला रहा था और पीछे कौन कैसे बैठा था? जस्ट अ सेकंड तहसीन, ये समझा दीजिए ताकि लोग समझ सके उस गाड़ी में कौन कैसे था। एक और चीज ये साफ बोला जा रहा है कि गाड़ी के चालक आशीष मिश्रा थे, तो ये बात साफ कीजिए कौन कहां था। देखिए गाड़ी चला रहा था, गाड़ी का ड्राइवर हरिओम मिश्रा, गाड़ी में मैं बाईं ओर बैठा हुआ था आगे, उसके बाद पीछे शुभम मिश्रा बैठे थे और जो स्थानीय कार्यकर्ता है वो बैठे हुए थे पीछे, और जो जो लोग जैसे वहां पे जब गाड़ी लेके हम लोग पहुंचे हैं तो जिस प्रकार का जो घटनाक्रम था मतलब बहुत डरावना दृश्य था कि जिस प्रकार से वो हमला कर रहे थे, वो गाड़ी को सीधे रोककर गाड़ी को में जो भी लोग थे और वो गाड़ी निश्चित रूप से वो यही आशीष मिश्रा जी की चूंकि गाड़ी थी और गाड़ी में मैं आगे बैठा तो वो शायद मुझको आशीष मिश्रा जी समझ के वो मारना चाह रहे हूँ, इसलिए मैं मतलब बहुत एक ईश्वर की कृपा रही कि मैं वहां से बच के भाग निकला। उनकी जो तैयारी थी जिस तरीके से वो चल रहे थे वो पूरी तरीके से प्रीप्लान्ड था, वहां खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे थे, वहां गाड़ी पे लोग चढ़ रहे थे, वो ईंटे पत्थर से पथराव कर रहे थे। मेरे साथ जो आपबीती हुई वो मैं उस चीज को देखा हूं, उस डर को मैंने मतलब महसूस क्या हुआ था वहां पे, बहुत ज्यादा डरावना दृश्य था, मैं बहुत ज्यादा घबराया हुआ था, मैं वहां से कैसे निकल के कैसे आ गया हूं, मैं जीवित आ गया, बहुत बड़ी एक चीज हो गई कि मैं जीवित आया हूं और आज मैं सुरक्षित हूं। अच्छा मैं यहां पर आ गया। भाई सुनो बहुत सुन लिया झूठा बात, आप चार लोगों को रौंदने के बाद उससे भागे और ब्रेक आपके पैरों में होता है विंडशील्ड में नहीं, और कहीं भी कोई ऐसा वीडियो नहीं है। मैं किसी के प्रश्नों का ये जवाब नहीं दे पाऊंगा। मैं भाई साहब मेरे साथ बहुत बड़ी घटना हुई है, मैं बहुत नो प्लीज डोंट हैकल हिम, इफ यू हैव अ क्वेश्चन टू आस्क प्लीज आस्क अ क्वेश्चन। दिस मैन हैज सीन अ लॉट ऑफ वायलेंस टू डेज अगो, आपका सवाल जो है वो पूछिए, हैकल मत कीजिए। मैं किसी भी राजनीतिक पार्टी के व्यक्ति को जवाब नहीं, मैं अपनी बात रखने के लिए आया हूं कि ऐसा हुआ है, मैंने पुलिस को तहरीर दे दी है और पुलिस उसकी जांच करके पुलिस उस पर कार्रवाई करेगी। ओके नो नो प्लीज नो, इट इज नॉट ओके टू हैकल हिम। तहसीन आपका सवाल क्या है, सवाल पूछिए स्ट्रेट।
No, I'm not going to ask him a question. I want to show him the video. This is the video. This is the video. Okay? Now, he says that he was being attacked. Here's the video. I want your viewers to see. आप सारे वीडियो देख लीजिए, सब वीडियो में आपको गाड़ी के शीशे टूटे दिखाई देंगे, गाड़ी पे पथराव दिखाई देगा और गाड़ी पे हमला होता हुआ दिखाई देगा। मैं राजनीतिक पार्टी की डिबेट में नहीं आया हूँ, मैं अपनी बात मीडिया के माध्यम से हर एक आदमी को पहुंचाने के लिए आया हूँ। मैं बस अपनी बात यही पे, अपनी जो आप वीडियो दिखा रहे हैं वो वीडियो दिखा हम भी रहे हैं और सवाल भी पूछा गया है जिसमें सुमित साफ कह रहे हैं, सुमित बताइए, अपनी बात रखिए। प्लीज आई रिक्वेस्ट यू, प्लीज अलाउ मी, ही इज हैकलिंग मी, अलाउ मी टू एक्सप्लेन। ओके, गो ऑन, फिनिश योर पॉइंट आई सीन, गो ऑन। यस, द फोन वाज कट अर्लियर, प्लीज अलाउ मी टू एक्सप्लेन। यस, गो ऑन। थैंक यू। दिस वीडियो व्हिच आई शोड राइट नाउ कैटेगोरिकली शोज दैट इफ व्हाट दिस मैन इज सेइंग देयर वाज वायलेंस हैपनिंग, दोज वॉकिंग इन द फ्रंट वुड बी लुकिंग बिहाइंड seeing what violence is happening, why this guy is zooming, what is happening, somebody is hitting him, there would be an atmosphere fight. They are walking peacefully. He just rams through them. He rams through them. They don't even know that a car is coming from behind. If there was violence happening, it is common sense to look behind what is happening. This man was in the car. You are saying that you would believe him. No, hold on. But you will make assumptions based on what you've seen on a video. Let it be investigated. We cannot make assumptions sitting over here. He was in the car. None of us were even in Lakhimpur. Leave alone be in the car. None of us. I include myself. But Padmaja, if there is violence happening the way he's saying, that swords were being put on his car, the people walking in the front would look behind what's happening, there would be a commotion. There was no commotion, they're walking quietly. Second thing, Padmaja, and this is most important, that is why the minister needs to resign and the son needs to be in jail. Okay. Because they are influential son people. Needs to be they're in, manipulating. Son needs to be in jail, even though now you have somebody who's an eyewitness, a surviving eyewitness, saying he was nowhere on the scene of crime. Harshvardhan Tripathi. Yeah. देखिए मुझे लगता है कि But ये clearly manipulating. ये बहुत साफ तौर पर दो तीन बातें बताती, जिस तरह से बोला गया कि अजय मिश्रा ने पहले गाड़ी रोक दी, अखबारों में भी छपा, टीवी चैनलों पर भी झूठ निकला, कहा गया आशीष मिश्रा थे, अजय मिश्रा नहीं थे, वो भी झूठ निकला, कहा गया गोली चलाई गई, वो भी झूठ निकला, और इसमें कहीं किसी को कोई संदेह रह गया है क्या? जो ये कहा जा रहा है कि मंत्री ने जो बात कही थी कि हम सबको लखीमपुर छोड़ना पड़ेगा, निघासन तो छोड़ो, क्या इसकी तैयारी थी कि इस बयान की वजह से मंत्री को बड़ा सबक सिखाने की तैयारी थी, जैसे पंजाब में भाजपा के विधायक को निर्वस्त्र कर दिया गया, जैसे करनाल में जो हुआ, जैसे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के हेलीकॉप्टर को उतरने नहीं दिया गया, हेलीपैड खोद दिया गया, क्या वही अराजकता करने की कोशिश थी? जैसे दिल्ली पुलिस के 400 से ज्यादा जवानों को और लाल किले के बगल तो नाले में कूदकर जान बचानी पड़ी, तो क्या ये लखीमपुर में बड़े नरसंहार की साजिश तथा कथित किसान संगठनों की तरफ से थी? ये सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा था? नहीं, ये सवाल पूछा जाएगा, बट हर्षवर्धन जी, ये भी सवाल पूछा जाएगा कि कल तक भाजपा के कई नेता थे, कह रहे थे कि अगर जो प्रदर्शनकारी थे उनको रौंद के मार दिया गया तो वीडियो कहां है, वीडियो कहां है, वीडियो कहां है, अब वीडियो है यहां? अभी से कैसे बोल सकते हैं कि गोली नहीं चली जब एफआईआर गोली की बात कर रही है? मैं यही कह रहा हूं, लेकिन ये बहुत साफ तौर पर दिख रहा है कि उस गाड़ी से लोग रौंदे गए, लेकिन जो रौंदे गए उसके ड्राइवर को पीट कर मार दिया गया, उसका शीशा टूटा हुआ था, हमने से किसी को नहीं पता। मैं कह रहा हूं इसकी जांच हो, इसको पता करना चाहिए, लेकिन कौन तौर से जिन्होंने पीट पीट कर मार दिया? संविधान लोकतंत्र की दुहाई दे रहे हैं, किसानों के लिए भी निकल जाए, कोई भी मरा है उसकी हम सभी को बहुत तकलीफ है, कहीं भी किसी भी प्रदर्शन में किसी को भी हिंसा की जगह नहीं है। लेकिन सरकारी प्रवक्ता जी, सरकार पोषित विश्लेषक जी, एक दो शब्द तो किसानों के लिए भी निकालिए। उसमें एक पत्रकार साथी रमन कश्यप की भी जान गई, आपके पता ना नॉलेज में है कि नहीं है, उसी की भी जान जाना किसी के लिए ठीक नहीं है, लेकिन आप एक तरफा संवेदना प्रकट कर रहे हैं। सरकार पोषित विश्लेषक है, आप सरकार पोषित विश्लेषक है, आप निष्पक्षता के आधार पर कोई विश्लेषण नहीं कर सकते हैं। आपको किसानों को रौंदते हुए तो पक्ष तो आपने भी ले लिया है ना मनोज जी, पक्ष तो आपने भी ले लिया है ना, 8 लोग की मृत्यु हुई है, आप 1-4 को कह रहे हैं कि उनकी मृत्यु बहुत खराब है और 4 और जिनको पीट करके मारा गया है उनके पक्ष में नहीं है ना खड़े आप? पद्मजा, मैंने 10 बार आपके चैनल पर और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने उनको किसने मारा, समाजवादी उनको किसने मारा मनोज जी, उनका उनके लिए भी दो शब्द आप बोल दीजिए,
कि जिसने मारा शुभम शुभम मिश्रा को उनके लिए दो शब्द बोल दीजिए कि कौन है वो और कितने विभक्त है वो और क्या उनकी आइडियोलॉजी थी और क्यों वो वहाँ पे आए थे। समाजवादी पार्टी की संवेदना सभी के प्रति है, संवेदना तो है बट आपका आक्रोश कुछ ही लोगों के लिए। जिम्मेदार अजय मिश्रा तेनी है, उन्होंने इस अराजकता को। अगर अजय मिश्रा तेनी इसके जिम्मेदार हैं तो शुभम मिश्रा को क्या अजय मिश्रा तेनी ने मरवाया है? अभी हम सुबह से गोलीकांड बोल रहे थे। इस पूरे रेजिग्नेशन का बेसिस लिया गया कि उनके बेटे ने मोनू मिश्रा ने गोली चलाई। अब रात के 10:30 बजे हमें यह भी पता नहीं है कि गोली चली कि नहीं चली, क्योंकि पोस्टमार्टम में गोली का कोई मेंशन नहीं है। अब गोली से हम कहीं और चले गए हैं। ऋजु दत्ता, क्या ये सच नहीं है कि अभी आप मान रहे हैं कि गोली का कोई सबूत नहीं है? गोली का सबूत नहीं है तो फिर मोनू मिश्रा का क्या इन्वॉल्वमेंट है? मोनू मिश्रा का इन्वॉल्वमेंट नहीं है तो फिर वो रेजिग्नेशन क्यों दे? ऋजु दत्ता, यहाँ पर बड़े मुद्दे हैं। बड़ा मुद्दा सिर्फ इतना है, देखिए जिन लोगों के घर वाले बोल रहे हैं कि गोली चली है तो गोली चली जाएगी। अब उसके बाद एक इंसान के ऊपर आईपीसी 302 के तहत मामला हुआ है, उसको जेल में डालो और जो लोग ने बाद में लोगों को मारा है उनको भी जेल में डालो और उनको सबको फांसी पे लटकाओ। एंड द यूनियन होम मिनिस्टर उस डिफेंडिंग इंसान, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द फादर बट द मिनिस्टर, उसके भी और इस चेक शुड डिजाइन इमीडिएटली। और एक सेकंड ऋजु दत्ता, आई वांट टू होल्ड यू टू योर वर्ड। आप कह रहे हैं कि अगर घर वाले बोल रहे हैं गोली चली तो गोली चली, करेक्ट? हाँ गोली चली है, ठीक है। तो शुभम मिश्रा के घर वाले बोल रहे हैं कि राकेश टिकैत के कहने पर उनको मारा गया है। आप बोलेंगे अभी टीवी पर कि राकेश टिकैत को 302 लगाओ, जेल में डालो? वो तो बहुत जो प्रशासन है, जो पुलिस है वो करेगी। ना, आपने बोला ना घर वाले बोल रहे हैं गोली चली तो गोली चली। अब आप ये बताइए कि शुभम मिश्रा के घर वाले बोल रहे हैं कि राकेश टिकैत के कहने पे उनको पीट पीट के मारा गया। अब आप बोलिए टीवी पे कि घर वालों के कहने पे राकेश टिकैत पे 302 लगे, उनको जेल में डालिए। बोलिए ना, आपका कन्विक्शन और संवेदना है तो आप बोलिए कि राकेश टिकैत पे 302 लगे, उन्हें कल जेल में डालो। अरे जोशी, आप मेरी एक बात सुनिए, अगर उनका फैमिली बोल रहा है उनको जाके बोलिए एफआईआर करने के लिए, अगर यूपी पुलिस एफआईआर दर्ज करती है वो कोई भी हो, मेरे नाम से भी हो, मेरे को भी अरेस्ट कीजिए। चलिए गुड, चलो टीएमसी मानती है कि जिस राकेश टिकैत ने उनके लिए कैंपेन किया था वेस्ट बंगाल में, उनको 302 डाल करके जेल में डालना चाहिए। हर्षवर्धन त्रिपाठी, इवन सिस्टम होना चाहिए, टीएमसी मान रही है। सिर्फ एक 10 सेकंड की बात, ये बहस जो हो रही है, आप सोचिए कि राकेश टिकैत जब चले थे अपने गांव से तो उन्होंने क्या कहा था? भाई जब वहां पहुंचे तो समझौता क्यों कर लिया? ये दरअसल सारा जो घटनाक्रम है वो स्पष्ट तौर पर दिखाता है कि गलती कहां है। राकेश टिकैत को बहुत अच्छे से पता है, इसीलिए सरकार ने साफ समझौता कर लिया। इस बात को बहुत अच्छे से लगती है, अगर ये कुछ हुआ होता तो निश्चित तौर पर राकेश नहीं मानते। बात को आप भागिए, ये बहुत महत्वपूर्ण लगता है। जब निश्चा को जेल में डालो फिर बात की बात करो। वहां पर अखिलेश यादव नहीं था, राकेश टिकैत नहीं था, प्रियंका गांधी नहीं था, कोई नहीं था वहां पर। टीवी पे हिंसा वाली राजनीति मत कीजिए, साफ साफ बताइए ना आखिर राकेश टिकैत ने क्यों आंदोलन वापस ले लिया वहां पर? लखीमपुर खीरी में इतने लोग क्या कर रहे थे बाहर, और क्या आगे होगी? चलिए, बिकॉज आई वॉन्ट टू लुक फॉर सोल्यूशंस, आई एम ग्लैड ऑफ ओनली एंड ओनली वन थिंग, दैट एटलीस्ट वी हैव रीच्ड अ पार्शियल अग्रीमेंट दैट देर शुड बी एन इवन हैंडेड डिशिंग आउट ऑफ जस्टिस इररिस्पेक्टिव ऑफ हु इज नेम्ड एंड हु इज अंडर अ क्लाउड ऑफ सस्पिशन, वेदर इट बी द सन ऑफ अ मिनिस्टर और वेदर इट बी अ फार्मर लीडर हु इज द टोस्ट ऑफ मोस्ट ऑपोजिशन पोलिटिकल पार्टीज। वी विल वेट for when the counter FIR details come out and come back to you with all those questions of who should get 302 and be put in jail. For the time being, thank you very much, all gentlemen and Anila Singh for joining me, and our thoughts remain with the families of all 8 who passed away under the most tragic circumstances. Thanks for watching.